फिलिपियों के नाम पौलुस रसोल का खत फिलिपियों बाब एक यसु मसीह का खादिम पौलुस और तिमोथियस ये खत लिख रहा है खुदा के तमाम मुकद्दस लोगों के नाम जो मसीह यीशु में यकीन रखते हैं जो फ़िलिपी में और तमाम बुज़ुर्गों और ख़ास मददगारों के साथ रहते हैं हमारे बाप खुदा और खुदावंद यीशु मसीह का फजल और सलामती तुम पर हो मैं जब भी तुम्हें याद करता हूँ अपने खुदा का शुक्र बजा लाता हूँ मैं हमेशा अपनी दुआओं में तुम्हारे लिए खुशी से दुआ करता हूँ जब मैंने लोगों को खुशखबरी सुनाई उस वक्त तूने मेरी मदद की उसके लिए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ तुम जब से ईमान लाए तब से लेकर आज तक तुमने मेरी मदद की खुदा ने तुम्हारे बीच ने एक सलूक शुरू किया और वह उस काम को उस वक्त मुकम्मल करेगा जबकि यसु मसीह फिर आकर उसे पूरा करेंगे और मुझे उसका यकीन है तुम सब के बारे में मेरे लिए इस तरह सोचना सही है क्योंकि तुम मेरे दिल में हो और मैं तुम्हें अपने करीब महसूस करता हूँ तुम सब मेरे साथ खुदा के फजल में शरीक हो तुम फजल में मेरे साथ उस वक्त भी शरीक थे जबकि मैं कैद में था और खुशखबरी के जवाब दे और सबूत में तुम मेरे साथ हो खुदा बाप जानता है कि मैं तुमको देखने की कितनी ख्वाहिश रखता हूँ मैं मसीह यीशु की मोहब्बत से तुम सबको मोहब्बत करता हूँ मेरी ये दुआ तुम्हारे लिए है तुम्हारी मोहब्बत ज़्यादा से ज़्यादा मेरे लिए बढ़ेगी हर चीज़ में तुम्हारा इल्म और समझ मेरे लिए बढ़े और तुम अच्छे और बुरे में तमीज़ कर सको और फिर अच्छाई को इख्तियार करो ताकि तुम मसीह के आने के दिन तक पाक और बेयब रहो और तुम बहुत सारे अच्छे काम ईसु मसीह की मदद से करो ताकि खुदा का जलाल और तारीफ मिले भाइयों और बहनों मैं तुम्हें उन तकलीफ़ों के मुतालिक बताना चाहता हूँ जो मेरे साथ पेश आईं जो खुशखबरी फैलाने में मददगार हुई ये बात साफ़ है कि मैं क़ैद में क्यों हूँ क्योंकि मैं मसीह में ईमान रखता हूँ और शहनशाह के सारे पहरेदार और दूसरे लोग ये जानते हैं मैं क़ैद में हूँ लेकिन ईमान वालों की हिम्मत ज़्यादा बंधती है वो बगैर किसी खौफ के मसीह के पैगाम में हिस्सा लेते हैं कुछ लोग मसीह के लिए तबलीग करते हैं क्योंकि वो हसद और झगड़ा करते हैं जबकि दूसरे लोग नेक नियत से मसीह की मुनादी देते हैं ये लोग मुनादी इसलिए देते हैं कि यीशु मसीह से मोहब्बत करते हैं वो जानते हैं कि खुदा ने खुशखबरी के कामों के जवाबदेही करने की जिम्मेदारी मुझे सौंप दी है लेकिन वो दूसरे लोग हैं जो मसीह की तबलीग करते हैं वो खुद गर्जी से करते हैं उनका इरादा ही गलत है और वह मुझे क़ैद में भी तकलीफ़ें देने का सबब बनेंगे अगर वह मुझे तकलीफ़ें देते हैं तो मैं उनकी परवाह नहीं करता अहम चीज़ ये है कि वह लोगों से मसीह के मुतालिक कहते हैं मुझे खुशी है कि वह लोग मसीह के मुतालिक कहें ख्वाह किसी सबब से हो या सच्चाई से हो या झूठे बयानों से हो वह लोगों को मसीह के मतलब कहते हैं इस तरह मेरी खुशी जारी रहेगी तुम्हारी दुआओं के जरिए से और यीशु मसीह की रूह की मदद से मैं समझता हूँ कि ये आज़ादी की राह तक ले जाएगी ये मेरी उम्मीद है और यकीन कामिल है कि मैं अपने किसी भी तबलीगी मकसद में नाकाम नहीं हूँ मैं हमेशा की तरह ज़मीन पर मसीह की आजमत को बताता रहूँगा चाहे उसके लिए मरूँ या जिंदा रहूँ क्योंकि जिंदा रहने का मतलब है जिंदगी मसीह के लिए है और उसमें मौत भी मेरे लिए नफा है अगर जिस्मानी तौर से ज़िंदा रहता हूँ तब मैं खुदावंद के लिए काम करने के काबिल हूँ लेकिन मैं किस चीज़ को अपनाऊँ जिंदगी को या मौत को मैं नहीं जानता मेरे लिए ये फैसला करना मुश्किल है मैं उस जिंदगी को छोड़कर मसीह के साथ होना चाहता हूँ और यही मेरे लिए बेहतर है लेकिन तुम लोग यहाँ जिस्मानी तौर से मेरी ज्यादा जरूरत समझते हो मैं जानता हूँ कि तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है इसलिए मैं तुम्हारे साथ ठहरूंगा मैं तुम्हारी मदद करूँगा तुम अपने ईमान और खुशियों में आगे बढ़ सको तुम लोग मसीह यीशु में बहुत खुश होगे, जब दोबारा मैं तुम्हारे साथ होंगे लेकिन इस बात का यकीन कर लो कि तुम्हारी जिंदगी के रास्ते मसीह की खुशखबरी के मुताबिक मुबिक होना चाहिए अगर मैं तुम्हारे पास आकर तुमसे मिलूं या तुमसे दूर रहूं, मैं तुम्हारे मुतालिक अच्छी बातें सुनना पसंद करूंगा। मैं सुनना चाहूंगा कि तुम मुतफ़ा मकसद के लिए मजबूत खड़े हो और हर मुमकिन कोशिशों से ईमान को फैलाने के लिए काम करते हो जो खुशखबरी में है और तुमको किसी भी हाल में नहीं डरना चाहिए उन लोगों से जो तुम्हारे मुखालिफ हैं ये तमाम चीज़ें इस बात का सबूत हैं खुदा की तरफ से कि तुम्हारी नजात है और हलाकत उनके इंतजार में है क्योंकि खुदा ने तुम्हें मसीह में ईमान की वजह से इज्जत दी और सिर्फ यही नहीं बल्कि मसीह के लिए तकलीफें झेलने के लिए भी इज्जत दी जब मैं तुम्हारे साथ था तो तुमने मेरी जद्दोजहद को देखा और अब तुम सुनते हो कि मैंने जद्दोजहद की है तुम खुद भी इस किस्म की जद्दोजहद में रहते हो फिलीपियो बाब दो मसीही में कोई और राह है कि मैं तुमसे करने को कहूँ क्या तुम्हारी मोहब्बत मुझे आराम पहुँचाने के काबिल बनाती है क्या हम उसी रूह में शरीक हो सकते हैं क्या तुम्हारे पास रहम और मेहरबानी है अगर तुम में ये चीजें हैं तो मैं तुमसे कहता हूँ कि मेरे लिए कुछ करो मैं खुश हूँ तुम सोचने में एक रहो और आपस में एक दूसरे से मोहब्बत रखो इत्तेफाक के साथ एक दूसरे से मिलजुल कर एक मकसद के तहत रहो आपसी अख्तलाफा और बेजा फख्र के बायस कुछ न करो नरमी से पेश आओ और लोगों को अपने से ज्यादा इज्जत दो सिर्फ अपनी ही जिंदगी से दिलचस्पी मत रखो बल्कि दूसरे लोगों की जिंदगियों में भी दिलचस्पी रखो तुम्हारी जिंदगियों और ख्यालात में तुमको चाहिए कि मसीह यीशु की तरह रहें मसीह खुद हर चीज में खुदा के जैसा था मसीह खुदा के मसावी थे लेकिन मसीह ने कभी नहीं सोचा कि खुद को खुदा के साथ मिलकर उसकी हर चीज़ में बराबरी करे बल्कि उसने तो अपना सब कुछ कुर्बान करके एक खादिम का रूप अख्तियार कर लिया और इंसान की मानिंद बन गया और वह अपने खारिजी रूप में इंसान जैसा बन गए वो सही आदमी बन गए और अपने आप को हकीर बनाकर खुदा का फरमा बरदार हो गया मौत को गंवरा कर लिया हाँ बिल्कुल वो सलीब की मौत हासिल की क्योंकि मसीह खुदा के फरमा बरदार थे खुदा ने भी उसे आला रुतबा दिया था खुदा ने उसको मसीह का नाम दिया और किसी नामों से ज्यादा सरफराज किया खुदा ने इसीलिए ऐसा किया क्योंकि वो चाहता था कि हर शख्स ख्वाह आसमानों का हो ख्वाह ज़मीनों का ख्वाह उनका जो ज़मीन के नीचे हैं यीशु के नाम पर झुकें। हर शख्स इकरार करेगा कि यीशु मसीह ही खुदावंद है जब वो कहते हैं तो खुदा बाप हमारा जलाल ज़ाहिर करेगा मेरे अजीज़ दोस्तों फर्मा बरदार रहो जब मैं तुम्हारे साथ था तो तुम खुदा के फर्मा बरदार थे ये इससे ज़्यादा अहम है कि तुम उस वक्त भी फर्मा बरदार रहो जबकि मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ मेरी मदद के बग़ैर तुम्हें ये यकीन करना चाहिए कि तुम अपनी नजात की राह निकाल लोगे ये तुम्हें बहुत ही ताज़ीम और खुदा के खौफ से करना चाहिए हाँ खुदा तुम में काम कर रहा है खुदा तुमको ऐसे काम करने की ख्वाहिश देता है कि तुम वह करो जिससे वो खुश होता है और वह ऐसा तमाम काम करने के लिए तुम्हें ताकत नवाजता है हर चीज बगैर किसी झगड़े के और दिल में मलाल के बगैर करो तभी तुम बेकसूर और बग़ैर किसी गुनाह किए हुए खुदा के मासूम बच्चों की तरह हो गए लेकिन तुम्हारे एतराफ़ खराब लोग हैं और उन लोगों में तुमको रोशनी की तरह चमकना चाहिए तुम उन लोगों को वह जिंदगी का पैगाम पेश करो जिससे उन्हें ज़िंदगी मिल सके तब मैं इस तरह फख्र करूँगा जब मसीह दोबारा आएगा मैं मुतमइन हूँगा क्योंकि मेरा काम ज़ाया नहीं किया गया मैं इस दौड़ में जीत गया तुम्हारा ईमान तुम्हें खुदा की ख़िदमत में अपनी जिंदगी कुर्बान करने के काबिल बनाता है अगर जरूरत पड़े तो मैं तुम्हारे ईमान के लिए तुम्हारे साथ अपना खून बहाने के लिए तैयार हूँ जिसके लिए मैं खुश हूँ और मेरी खुशी में तुम सब शरीक हो गए और तुम्हें भी मेरे साथ खुश होना और तुम्हारी खुशियों में मुझे भी शामिल करना होगा मैं खुदा खुदावंद यूसु मसीह में उम्मीद रखता हूँ कि तिमोथियस को बहुत जल्द तुम्हारे पास भेजूँ ताकि मुझे तुम्हारा खबर ख़ैरियत सुनकर इतमान व सुकून हासिल हो सके मेरे पास तिमोथियस जैसा कोई दूसरा आदमी नहीं वो सच्चाई से तुम्हारी देखभाल करेगा दूसरे लोग सिर्फ अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचते हैं उन्हें यूसु मसीह के काम से दिलचस्पी नहीं है तुम जानते हो कि तिमोथी किस किस्म का आदमी है तुम जानते हो कि उसने मेरे साथ खुशखबरी देने में काम किया था वो बेटे की मानंद है जो अपने बाप की खिदमत करता है मैं उसको जल्द तुम्हारे पास भेजने का मंसूबा रखता हूँ मैं जब यह जान जाऊँगा मेरे साथ क्या होगा तो मैं उसको भेजूँगा मुझे यकीन है कि खुदाबंद तुम्हारे पास जल्द आने के लिए मेरी मदद करेगा एक फर्द तुस मसीह में, में मेरा भाई है वो मेरे साथ मसीह की फौज में काम और ख़िदमत करता है जब मुझे मदद की जरूरत थी तो तुमने उसे मेरे पास भेजा कि मेरी जरूरतों को पूरा करे अब मैंने फैसला किया है कि उसे तुम्हारे पास वापस भेज दूँ। मैं उसको भेजता हूँ क्योंकि वो तुम सबको देखने के लिए बेकरार है वो रंजीदा है क्योंकि तुमने सुना था कि वो बीमार था वो बहुत बीमार था और वो भी इतना कि जैसे मर ही जाएगा लेकिन खुदा ने मेरी और उसकी मदद की ताकि वो मुझे ज़्यादा दुख ना मिले इसलिए मैं उसको तुम्हारे पास जल्द भेजना चाहता हूँ जब तुम उसे देखोगे तो तुम दोबारा बहुत खुश होगे और मैं तुम्हारी तरफ से बेफिक्र हो जाऊँगा उसको खुश आमदीद कहो खुदावंद के आने पर खुशी का इजहार करो उसकी मानंद रहने वाले लोगों को इज्जत दो वो मसीह के काम में तकरीबन मर चुका है उसने अपनी जिंदगी को खतरे में डाल दिया उसने अपनी जान की बाजी लगा दी ताकि जो कमी तुम्हारी तरफ से हुई हो उसको पूरा करे फिलिपियो बाप तीन इसलिए मेरे भाइयों और बहनों खुदावंद में खुश रहो तुम्हें दोबारा यही बात लिखने में मुझे कोई दुश्वारी नहीं और ये तुम्हारे महफूज रहने में मदद देगा उन लोगों से होशियार रहो जो बुरे काम करते हैं जो कुत्तों की मानंद हैं वो जिस्म को कटवाने पर इसरार करते हैं लेकिन हम उन लोगों में से हैं जो सच्चे तौर पर खतना करवाए हैं हम खुदा की इबादत उसकी रूह के जरिए करते हैं हमें फ़ख्र है कि हम यसु मसीह के हैं हम किसी फितरी चीज़ पर भरोसा नहीं करते हती अगर मुझे किसी फितरी चीज़ पर भरोसा भी हो तब भी मैं अपने आप पर भरोसा नहीं करता अगर कोई शख्स ये समझता है कि वो खुद पर भरोसा रख सकता है और उसका सबब भी हो तो उसको मालूम होना चाहिए कि मेरे पास सबसे बड़ा सबब खुद मुझ में भरोसा का है मेरी पैदाइश के आठ दिन बाद मेरा खतना करवाया गया मैं बनी इसराइल के बिन्यामीन ख़ानदान से हूँ मैं इब्रानी हूँ मेरे वालद भी इब्रानी थे मूसा की शरीयत मेरे लिए बहुत अहम थी इसीलिए मैं फरीसी हुआ मैं अपने यहूदी मजहब पर होने से बहुत मुश्तिल था कि मैंने कलिसिया को सताया था कोई भी शख्स मूसा की शरीयत की इत पर मेरी कोई गलती ना पा सका पहले ये चीज़ें मेरे लिए बहुत अहम थीं लेकिन मैंने फैसला किया है कि इन चीज़ों की कोई वकात मसीह की वजह से नहीं रही सिर्फ वही चीज़ें नहीं बल्कि मैं समझता हूँ कि तमाम चीज़ों की वक़ात नहीं अगर मसीह यीशु मेरे खुदावन की आजमत का मुआजना किया जाए मसीह की वजह से मैं वो तमाम चीज़ें दे चुका हूँ जिसे कभी मैंने अहम समझा था और अब मैं समझता हूँ कि वो सब चीज़ें कम माया नाज हैं ताकि मैं मसीह को पा सकूं, यही बातों ने मुझे मसीह में रहने को मुमकिन किया मसीह में मैं खुदा से रास्तबाज हुआ और ये मेरा शरीयत पर अमल करने से नहीं बल्कि मसीह पर ईमान लाने से आई इसलिए मेरे ईमान की वजह से मुझे सही बनाया मैं मसीह और उसकी मौत से जी उठने की ताकत के सबक को जानता हूँ मैं मसीह की मुसीबतों में हिस्सेदार बनकर उसकी मौत जैसा बनना चाहता हूँ अगर मुझ में वो खसूसियात होते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि मुझे मौत से ज़िंदा उठाया जाएगा इसका ये मतलब नहीं जैसा कि खुदा ने चाहा हो मैं अब तक उस मकसद को नहीं पा सका लेकिन मैं कोशिश में हूँ कि उस तक पहुँच सकूँ मसीह की ख्वाहिश है मैं वैसा ही करूँ जैसा वो चाहता है और इसी सब से उसने मुझे अपना चहिता बना लिया भाइयों और बहनों मैं जानता हूं कि मैं अभी इस मकसद को नहीं पा सका लेकिन एक चीज़ मैं हमेशा करता हूं, वो ये कि मैं माजी की चीज़ों को भुलाता हूं, मैं जहां तक हो सके उस मकसद को पाने की कोशिश करता हूं, तमाम कोशिशों को जारी रखा हूं, मकसद को पाने के लिए और इनाम हासिल करने के लिए वह इनाम मेरा अपना है क्योंकि खुदा ने मसीह के जरिए मुझे ऊपर बुलाया है हम जो रूहानी जिंदगी में बढ़े हैं मुकम्मल होने के लिए तो हमें उस रास्ते को भी पहचानना होगा और अगर उनमें से वही चीज़ तुम उस नज़रिए से नहीं सोचते तो खुदा उसको तुम्हारे लिए वाजे कर देगा लेकिन अब हमें सच्चाई पर अमल करने के सिलसिले को जारी रखना होगा भाइयों और बहनों तुम सब लोगों को मेरे जैसा रहने की कोशिश करनी होगी और उन लोगों की पैरवी करनी होगी जिनको हमने उम्दा मिसाल बनाया है कई लोग मसीह के सलीब के दुश्मनों की तरह रहते हैं मैं तुम्हें उन लोगों के बारे में कई मर्तबा कह चुका हूँ और ये चीज़ उन लोगों के बारे में कहते हुए मुझे रुलाती है जिस रास्ते को उन लोगों ने चुना है उन्हें तबाही की तरफ ले जा रहा है वो लोग खुदा की खिदमत नहीं करते बल्कि उनका पेट ही उनका खुदा है वो लोग बेशर्मी के कामों पर फख्र महसूस करते हैं वो सिर्फ दुनिया की चीज़ों के बारे में ही सोचते हैं हमारी मंजिल आसमान में है जहां हम अपने नजात दहंदा के आने के मंतजर हैं वो नजात दहंदा मुंजी यानी खुदावन ईसु मसीह ही है वह हमारे नाकिस जिस्मों को बदल कर अपने जलाली जिस्म जैसा बना देगा मसीह ये अपनी ताकत से कर सकते हैं और उस ताकत के जरिए वो हर चीज पर हुकूमत करने के अहल हैं फिलिपियो बाब चार मेरे प्यारे भाइयों और बहनों मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम्हें देखना चाहता हूँ तुम मेरी खुशियाँ हो और मुझे तुम पर फख्र होता है खुदावंद पर मजबूती से कायम रहो जैसा कि मैं बयान कर चुका हूँ मैं यूदिया और सीयन और तेखी से दरख्वास्त करता हूँ कि वो खुदावंद में एक जैसे कौल करार को बनाए रखें और मैं तुमसे कहता हूँ मेरे वफादार साथियों तू उन औरतों की मदद कर क्योंकि उन्होंने मेरे साथ खदमत की और खुशखबरी का कलाम सुनाने में अजीम दुख बर्दाश्त की है उन्होंने यनस और दूसरों के साथ मिलकर काम किया है उनके नाम किताब हयात में लिखे गए हैं हमेशा खुदावंद में खुश रहो मैं दोबारा कहता हूँ कि खुश रहो तमाम लोगों को ये देखने दो कि तुम मेहरबान हो खुदावंद जल्द ही आ रहा है किसी भी चीज़ के मुतालिक गम न करो लेकिन खुदा से हमेशा दुआ करके और इल्तिजा करके अपनी ज़रूरतों को पूरा करो और जब भी दुआ करो शुक्रिया के साथ करो और खुदा की सलामती तुम्हारे दिलों और दिमागों को यीशु मसीह में रखे और जो सलामती खुदा देता है बहुत ही अजीम है और हमारी समझ में न आने वाली है भाइयों और बहनों इन चीज़ों के मुताल सोचते रहो जो अच्छे और लायक तारीफ है उन चीज़ों के मुतालिक सोचो जो सच्चाई और इज्जत रास्ती पाकबाजी खूबसूरती और इज्जत के काबिल हैं और वही चीज़ें करो जो तुमने मुझसे सीखी हैं वह जो हासिल किया है जो तुमने मुझसे सुना है मुझे करते देखा है और सलामती का खुदा हमारे साथ रहेगा मैं खुदावन में बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि तुमने अपनी तवज्जो मेरे लिए दोबारा दिखाई तुमने उसको मेरे लिए जारी रखा लेकिन तुम्हें यह दिखाने का मौका न मिला मैं ये सब चीज़ें इसलिए नहीं कहता कि मुझे तुमसे कुछ चाहिए जो कुछ मेरे पास है उससे मैं मुतमिन होता हूँ और जो कुछ होने वाला है उससे भी मुतमिन हूँ मैं जानता हूँ कि मुझे किस तरह छोटा रहना है और यह भी जानता हूँ कि अमीरी में किस तरह रहना है कैसा भी वक्त हो कोई भी हालात हों चाहे पेट भरा हुआ हो और चाहे भूखा हो चाहे पास में बहुत कुछ हो और चाहे कुछ भी ना हो खुश रहने का राज सीखा है मैं हर चीज मसीह के जरिए कर सकता हूँ क्योंकि वो मुझे ताकत देता है लेकिन ये अच्छा हुआ कि जो तुमने मेरी मदद की जबकि मैं मदद चाहता था फिलिपी लोगों याद रखो जब मैंने पहली बार खुदा के कलाम की खुशखबरी दी जब मैंने मकदुनिया को छोड़ा कोई भी कलीसिया ऐसी न थी जो लेने और देने में मेरी मदद की हो कई मरतबा तुमने मेरी ज़रूरत की चीजें रवाना की जब मैं थिसल नेकियों में था हकीकत में ये मेरा तोहफा नहीं था कि मैं तुमसे बाद में ले लूं, लेकिन मैं होशियार रहना चाहता हूं। तुम में वो नेकियां हों जो किसी को देने से मिलती हैं मेरे पास ज़रूरत की हर चीज़ है बल्कि हकीकत में मेरी जरूरत से ज्यादा ही मेरे पास है वह तोहफे इफरतस के जरिए से मेरी जरूरतों को पूरा करने के लिए भेजे तुम्हारे तोहफे नज़र चढ़ाने की मीठी खुशबू जैसी हैं जो खुदा के लिए नजर करते हैं इस कुर्बानी को खुदा खुश होकर कबूल करता है मेरा खुदा बहुत दौलत वाला है मसीह यीशु के जलाल से वो तुम्हारी ज़रूरतों को अपनी दौलत से पूरा करेगा हमारे खुदा और बाप का जलाल हमेशा हमेशा के लिए रहे आमीन हर एक मुक़दस लोगों से जो मसीह यीशु में है सलाम कहो वो खुदा के लोग जो मेरे साथ हैं वो तुमको सलाम कहते हैं खुदा के तमाम लोग भी तुमको सलाम कहते हैं और तमाम कैसर के महल के अहिल ईमान भी सलाम कहते हैं खुदा यीशु मसीह का फजल तुम सब पर होता रहे आमीन